लेंगी, फ्रिज लेंगी। ये वाला बता भाई, ये गाना तो देखने में क्या हुआ, फीचर्स देखो इसमें नीचे नहीं, इसमें ना ही रेन कवर है ना ही स्क्रीन है। कौन सा क्या बता दो। इन्वर्टर कंप्रेसर वाला। हाँ
वो बंद होगा खुला होगा वो अपने आप खुलेगा। ये बंद होगा तो भी खुल जाएगा, खुला होगा तो भी खुल जाएगा। दरवाजा बंद कहाँ से होगा? खुद उसके साइज का नहीं है। इतनी बड़ी फैमिली
टाइट है ये, टाइट है ना। हाँ तो आपकी जगह मेरे को भैया से अनबॉक्सिंग करानी पड़ेगी, तब ज़्यादा दिन चलेगा। Oh my god. क्या बात है। हाँ वो बात है। हाँ ये तो दे दिया ना आपको। हाँ बिल रखना है। हटो ना, इसका हटो ना, हटाओ। तो मुझे नहीं लगता। ओए दीदी के सर पे ही मार दिया।